परेशान कर दिया है मुझे। चुपचाप बैठ जाओ यहाँ पे, पिटाई हो जाएगी बहुत ज्यादा। मैं बात नहीं करूंगी। नो नो नो। खांसी भी हो रही है, खांसी हो रही है। चलो चेक कराओ खांसी, चलो खांसी चेक कराओ। अरे बहुत ज्यादा खांसी हो रही है। लेट जाओ, आराम करो।